जब 12वें युग की रात हुई और रात की गहरी खामोशी ने पहाड़ों को ढक लिया, तो धरती से जन्मे 3 देवता जो जीवन के सबसे बड़े मालिक थे, पहाड़ों पर दिखाई दिए। नदियां उनके पैरों के पास बह रही थी, कोहरा उनकी छाती के पास तैर रहा था और उनके सर दुनिया से बहुत ऊपर शान से उठे हुए थे। फिर वो बोले और उनकी आवाजें दूर की बिजली की तरह मैदानों पर गूंज उठी। पहले देवता ने कहा, हवा पूरब की तरफ बह रही है, मैं अपना चेहरा दक्षिण की तरफ कर लूंगा, क्योंकि हवा मेरी नाक में मरी हुई चीजों की बदबू भर रही है। दूसरे देवता ने कहा, ये तो जले हुए मांस की महक है, मीठी और भरपूर, मैं इसे अपनी सांस में भरना चाहूंगा। पहले देवता ने कहा, ये इंसान के मरने की बदबू है जो अपनी ही हल्की आग में जल रहा है। ये हवा में भारीपन के साथ लटकी हुई है और किसी गहरे गड्ढे की गंदी सांस की तरह ये मुझे बुरी लग रही है। मैं अपना चेहरा उत्तर की तरफ कर लूंगा, जहां कोई बदबू नहीं है। दूसरे देवता ने कहा, ये तो जिंदगी की जलती हुई खुशबू है, इसे मैं अभी और हमेशा अपनी सांस में लेना चाहूंगा। देवता तो कुर्बानी पर ही जिंदा रहते हैं, उनकी प्यास खून से बुझती है, उनके दिल जवान आत्माओं से खुश होते हैं। उनकी ताकत उन लोगों की कभी न खत्म होने वाली आहों से बढ़ती है जो मौत के साथ रहते हैं। उनके सिंहासन पीढ़ियों की राख पर बने हैं। पहले देवता ने कहा, मेरी आत्मा हर चीज से थक गई है, मैं दुनिया बनाने के लिए या मिटाने के लिए एक उंगली भी नहीं हिलाना चाहता। अगर मैं मर सकता तो मैं जिंदा नहीं रहता, क्योंकि युगों का बोझ मुझ पर है और समुद्रों का लगातार रोना मेरी नींद खराब करता है। काश मैं अपनी असली मंजिल भूल सकूं और एक बर्बाद सूरज की तरह गायब हो सकूं। काश मैं अपनी शक्तियों से उनका मकसद छीन सकूं और अपनी अमरता को खाली जगह में छोड़ सकूं और मेरा वजूद खत्म हो जाए। काश मैं जलकर समय की यादों से निकलकर कहीं भी न होने वाले खालीपन में चला जाऊं। तीसरे देवता ने कहा, सुनो मेरे भाइयों, मेरे पुराने भाइयों, नीचे घाटी में एक नौजवान रात के लिए अपना दिल निकाल कर गा रहा है। उसका साज सोने और काले रंग का है, उसकी आवाज चांदी और सोने जैसी है। दूसरे देवता ने कहा, मैं इतना घमंडी नहीं हूं कि खुद को खत्म कर लूं। मैं सबसे मुश्किल रास्ता चुनूंगा, मौसमों के साथ चलूंगा और सालों की शान बढ़ाऊंगा, बीज बोऊंगा और उसे जमीन से बाहर आते देखूंगा। फूल को उसकी छुपी हुई जगह से बाहर बुलाऊंगा और उसे अपनी जिंदगी जीने की ताकत दूंगा। और फिर उसे तब तोड़ लूंगा जब जंगल में तूफान हंस रहा हो। इंसान को अंधेरे से ऊपर उठाऊंगा, फिर भी उसकी जड़ें धरती से जुड़ी रखूंगा। उसे जीने की प्यास दूंगा और मौत को उसका साथी बनाऊंगा। उसे ऐसा प्यार दूंगा जो दर्द के साथ बढ़ता है, चाहत के साथ ऊंचा होता है और इंतजार के साथ और गहरा होता है और पहले ही मिलन के साथ फीका पड़ जाता है। उसकी रातों को अच्छे दिनों के सपनों से घेर दूंगा और उसके दिनों को खुशहाल रातों के नजारों से भर दूंगा और फिर भी उसके दिन और रात को एक जैसा बना दूंगा। उसकी सोच को पहाड़ के बाज जैसा बनाऊंगा और उसके ख्यालों को समुंदर के तूफान जैसा। फिर भी उसे ऐसे हाथ दूंगा जो फैसला लेने में धीमे हों और ऐसे पैर जो सोच विचार में भारी हों। उसे खुशी दूंगा ताकि वो हमारे सामने गा सके
और दुख, ताकि वो हमें पुकार सके, और फिर उसे गिरा दूंगा। जब धरती को भूख लगेगी और वो खाने के लिए रोएगी, उसकी आत्मा को आसमान से भी ऊपर उठाऊंगा, ताकि वो हमारे कल को महसूस कर सके, और उसके शरीर को कीचड़ में रखूंगा, ताकि वो अपना कल न भूल सके। इस तरह हम इंसान पर समय के अंत तक राज करेंगे, उसके उस सांस पर हुकूमत करेंगे जो उसकी मां के रोने से शुरू हुई थी और उसके बच्चों के रोने पर खत्म होगी। पहले देवता ने कहा, मेरा दिल प्यासा है, फिर भी मैं कमजोर नस्ल का हल्का खून नहीं पीऊंगा, क्योंकि प्याला गंदा है और उसमें जो शराब है वो मेरे मुंह को कड़वी लगती है। तुम्हारी तरह मैंने भी मिट्टी गूंथी है और उसे सांस लेते हुए रूप दिए हैं, जो मेरी टपकती उंगलियों से निकलकर दलदल और पहाड़ों पर रेंगते हुए गए। तुम्हारी तरह मैंने भी शुरू होती जिंदगी की काली गहराइयों में आग लगाई है और उसे गुफाओं से निकलकर पथरीली ऊंचाइयों तक रेंगते हुए देखा है। तुम्हारी तरह मैंने भी बसंत को बुलाया है और उसकी खूबसूरती को एक जाल की तरह बिछाया है, जो जवानी को जकड़ लेता है और उसे बच्चे पैदा करने और बढ़ने के लिए बांध देता है। तुम्हारी तरह मैंने इंसान को एक मंदिर से दूसरे मंदिर तक चलाया है और उसकी अनदेखी चीजों के डर को हम पर भरोसे में बदल दिया है, हम जो कभी दिखाई नहीं देते और जिन्हें कोई नहीं जानता। तुम्हारी तरह मैंने उसके सर पर तूफान चलाया है, ताकि वो हमारे आगे झुके, और उसके नीचे की धरती हिला दी जब तक कि उसने हमें पुकारा नहीं। और तुम्हारी तरह मैंने जंगली समुद्र को उसके छोटे से टापू के खिलाफ भड़काया, जब तक कि वो हमें पुकारते हुए मर नहीं गया। ये सब मैंने किया है, और इससे भी ज्यादा, और जो कुछ भी मैंने किया है वो सब खाली और बेकार है। जागना बेकार है और नींद खाली है, और सपना तो 3 गुना खाली और बेकार है। तीसरे देवता ने कहा, भाइयों, मेरे महान भाइयों, नीचे पेड़ों के झुंड में एक लड़की चांद के लिए नाच रही है। हजारों उसके सितारे उसके बालों में हैं और उसके पैरों में हजारों पंख लगे हैं। दूसरे देवता ने कहा, हमने इंसान को हमारी बेल की तरह लगाया है और पहली सुबह की बैगनी धुंध में जमीन तैयार की है। हमने उसकी पतली टहनियों को बढ़ते हुए देखा और बिना मौसम वाले सालों में हमने उसके नन्हे पत्तों को पाला। हमने कली को गुस्से वाले मौसम से बचाया और हर काली शक्ति से हमने फूल की रक्षा की। और अब जब हमारी बेल ने अंगूर दे दिए हैं, तो क्या तुम उसे शराब बनाने की जगह नहीं ले जाओगे और प्याला नहीं भरोगे? तुम्हारे अलावा कौन सा ताकतवर हाथ उस फल को तोड़ेगा? और तुम्हारी प्यास बुझाने से बड़ा उस शराब का और क्या मकसद हो सकता है? इंसान देवताओं का खाना है, और इंसान की शान तब शुरू होती है जब उसकी बेमतलब की सांस देवताओं के पवित्र होठों द्वारा खींच ली जाती है। जो भी इंसानी है उसकी कोई कीमत नहीं अगर वो सिर्फ इंसानी ही रहे। बचपन का भोलापन और जवानी का मीठा नशा, मर्दानगी का जोश और बुढ़ापे की समझदारी, राजाओं की शान और योद्धाओं की जीत, कवियों की शोहरत और सपने देखने वालों और साधुओं की इज्जत, ये सब और इसमें जो कुछ भी है सब देवताओं के लिए ही पैदा हुआ है, और ये बस एक मामूली रोटी बनकर रह जाएगा अगर देवता इसे अपने मुंह तक न उठाए। और जैसे एक चुप रहने वाला अनाज बुलबुल के खाने पर प्यार का गीत बन जाता है, वैसे ही देवताओं की रोटी बनकर इंसान देवत्व का स्वाद चखेगा। पहले देवता ने कहा, हाँ, इंसान देवताओं के लिए मांस है, और जो कुछ भी इंसान है वो देवताओं की मेज पर आएगा। बच्चे को पेट में रखने का दर्द और उसे पैदा करने की तड़प,
बच्चे की वो अंधी चीख जो नंगी रातों को चीर देती है, और माँ का वो दर्द जो नींद से लड़ता है, जिसकी उसे सख्त जरूरत है ताकि वो अपनी छाती से थकी हुई जिंदगी बच्चे को दे सके। परेशान जवानी की जलती हुई सांस और न खत्म होने वाले जोश की भारी सिसकियां, बंजर जमीन जोतते हुए आदमी का पसीने से भरा माथा और पीले पड़ चुके बुढ़ापे का पछतावा जब जिंदगी न चाहते हुए भी उसे कब्र की तरफ बुलाती है। देखो, यही इंसान है, एक ऐसा जीव जो भूख पर पला है और भूखे देवताओं का खाना बना है। एक बेल जो कभी न मरने वाली मौत के पैरों तले धूल में रेंगती है। वो फूल जो बुरी परछाइयों वाली रातों में खिलता है, दुख भरे दिनों का अंगूर और डर और शर्म के दिन। और फिर भी तुम चाहते हो कि मैं खाऊं और पीऊं। तुम चाहते हो कि मैं ढके हुए चेहरों के बीच बैठूं और पत्थर के होठों से अपनी जिंदगी लूं और सूखे हुए हाथों से अपनी अमरता पाऊं। तीसरे देवता ने कहा, भाइयों, मेरे खौफनाक भाइयों, वो नौजवान 3 गुना गहराई से गा रहा है और उसका गाना 3 गुना ऊंचा हो गया है। उसकी आवाज जंगल को हिला देती है और आसमान को चीर देती है और धरती की नींद को बिखेर देती है। दूसरे देवता ने हमेशा की तरह अनसुना करते हुए कहा, मक्खी तुम्हारे कानों में जोर से भिन भिना रही है और शहद तुम्हारे होठों के लिए खराब है। मैं तुम्हें तसल्ली देना चाहता हूं, पर कैसे दूं? जब देवता देवताओं को पुकारते हैं तो सिर्फ गहरी खाई सुनती है, क्योंकि देवताओं के बीच की दूरी नापी नहीं जा सकती और वो जगह बिना हवा की है। फिर भी मैं तुम्हें तसल्ली देना चाहता हूं। मैं तुम्हारी धुंधली दुनिया को शांत करना चाहता हूं, और हालांकि हम ताकत और समझ में बराबर हैं, मैं तुम्हें सलाह देना चाहता हूं। जब अराजकता से धरती बनी और हम शुरुआत के बेटे, हमने एक दूसरे को बिना हवस वाली रोशनी में देखा, तो हमने वो पहली दबी हुई कांपती हुई आवाज निकाली जिससे हवा और समुंदर में जान आ गई। फिर हम हाथ में हाथ डालकर उस भूरी नन्ही दुनिया पर चले और हमारे पहले सुस्त कदमों की गूंज से समय का जन्म हुआ। एक चौथा देवता जो हमारे पैरों के निशानों पर अपने पैर रखता है, हमारे विचारों और इच्छाओं का पीछा करता है और सिर्फ हमारी आंखों से देखता है। और धरती पर जीवन आया और जीवन में आत्मा आई, जो ब्रह्मांड का पंखों वाला संगीत है। और हमने जीवन और आत्मा पर राज किया, और हमारे अलावा कोई नहीं जानता था कि सालों का नाप क्या है या सालों के धुंधले सपनों का वजन क्या है, जब तक कि हमने 7वें युग की दोपहर में समुद्र की शादी सूरज से नहीं करा दी। और उनकी शादी की खुशी के अंदरूनी कमरे से हम इंसान को लाए, एक ऐसा जीव जो हालांकि झुकने वाला और कमजोर है, हमेशा अपने माता पिता के निशान लिए फिरता है। इंसान के जरिए जो तारों पर नजरें टिकाए धरती पर चलता है, हम धरती के दूर दराज इलाकों के रास्ते ढूंढते हैं। और इंसान से जो गहरे पानी के पास उगने वाला एक मामूली पौधा है, हम एक बांसुरी बनाते हैं, जिसके खोखले दिल से हम अपनी आवाज खामोश दुनिया में पहुंचाते हैं। बिना सूरज वाले उत्तर से लेकर सूरज से तपते दक्षिण की रेत तक, जहां दिन पैदा होते हैं, उस कमल की जमीन से लेकर उन खतरनाक टापुओं तक जहां दिन मारे जाते हैं। इंसान जो डरपोक है, हमारे मकसद की वजह से बिल्कुल निडर होकर साज और तलवार लेकर निकल पड़ता है। वो हमारी ही मर्जी का ऐलान करता है और हमारी ही बादशाहत की घोषणा करता है। और उसके प्यार के रास्ते नदियां हैं जो हमारी इच्छाओं के समुद्र तक जाती हैं। हम ऊंचाई पर रहकर इंसान की नींद में अपने सपने देखते हैं।
हम उसके दिनों को उकसाते हैं कि वो शाम की घाटी से निकलें और पहाड़ों पर अपना पूरापन तलाशें। हमारे हाथ उन तूफानों को दिशा देते हैं जो दुनिया को साफ करते हैं और इंसान को बांझ शांति से उपजाऊ संघर्ष की तरफ बुलाते हैं और फिर जीत की तरफ ले जाते हैं। हमारी आंखों में वो नजारा है जो इंसान की आत्मा को आग बना देता है और उसे महान अकेलेपन और भागी भविष्यवाणी की तरफ ले जाता है और फिर सूली तक। इंसान गुलामी के लिए पैदा हुआ है और गुलामी में ही उसकी इज्जत और उसका इनाम है। इंसान में हम अपनी आवाज तलाशते हैं और उसकी जिंदगी में हम खुद को पूरा करते हैं। किसकी हिम्मत है जो हमारी आवाज को दोहराए अगर इंसान का दिल धूल से बहरा हो गया हो? कौन हमारी चमक देखेगा अगर इंसान की आंख रात से अंधी हो गई हो? और तुम इंसान के साथ क्या करोगे जो हमारे शुरुआती दिल का बच्चा है, हमारी अपनी ही परछाई? तीसरे देवता ने कहा, भाइयों, मेरे ताकतवर भाइयों, नाचने वाली के पैर गानों के नशे में हैं। वे हवा को धड़का रहे हैं और कबूतरों की तरह उसके हाथ ऊपर उड़ रहे हैं। पहले देवता ने कहा, लार्क पक्षी लार्क को बुलाता है, लेकिन बाज ऊपर उड़ता जाता है और गाना सुनने के लिए नहीं रुकता। तुम मुझे ये सिखा रहे हो कि इंसान की पूजा में ही मेरा प्यार पूरा होता है और इंसान की सेवा से मुझे संतुष्ट होना चाहिए। लेकिन मेरा खुद के लिए प्यार बेहिसाब और बिना नाप का है। मैं अपनी धरती से जुड़ी मौत से ऊपर उठना चाहता हूं और खुद को आसमानों पर बिठाना चाहता हूं। मेरी बाहें अंतरिक्ष को घेर लेंगी और ग्रहों को समेट लेंगी। मैं तारों भरे रास्ते को धनुष बनाऊंगा और धूमकेतुओं को तीर, और अनंत के साथ मैं अनंत को जीत लूंगा। लेकिन तुम ऐसा नहीं करोगे, भले ही तुम्हारे बस में हो, क्योंकि जैसे इंसान इंसान के लिए है वैसे ही देवता देवताओं के लिए है। नहीं, तुम मेरे थके हुए दिल को उन चक्रों की याद दिलाओगे जो कोहरे में बीते, जब मेरी आत्मा पहाड़ों के बीच खुद को ढूंढती थी और मेरी आंखें सोए हुए पानी में अपनी ही परछाई का पीछा करती थी। हालांकि मेरा कल बच्चे को जन्म देते हुए मर गया और अब सिर्फ सन्नाटा उसकी कोख में आता है और हवा से बिखरी रेत उसकी छाती पर आराम करती है। ओ बीता हुआ कल, मरे हुए कल, मेरी जकड़ी हुई दिव्यता की मां, किस महादेवता ने तुम्हें भागते हुए पकड़ा और तुम्हें पिंजरे में बच्चे पैदा करने पर मजबूर किया? किस विशाल सूरज ने तुम्हारी छाती को गर्माहट दी कि तुम मुझे जन्म दे सको? मैं तुम्हें दुआ नहीं देता, फिर भी मैं तुम्हें बद्दुआ नहीं दूंगा, क्योंकि जैसे तुमने मुझ पर जीवन का बोझ डाला वैसे ही मैंने इंसान पर बोझ डाला है। पर मैं कम क्रूर रहा हूं, मैं जो अमर हूं। मैंने इंसान को एक गुजरती हुई परछाई बनाया और तुमने मरते हुए मुझे अमर पैदा किया। बीता हुआ कल, मरे हुए कल, क्या तुम दूर के आने वाले कल के साथ वापस आओगी ताकि मैं तुम्हारा न्याय कर सकूं? और क्या तुम जिंदगी की दूसरी सुबह के साथ जागोगी ताकि मैं तुम्हारी धरती से चिपकी यादों को धरती से मिटा सकूं? काश तुम पुराने जमाने के सभी मरे हुए लोगों के साथ उठ जाओ, यहां तक कि जमीन अपने ही कड़वे फलों से घुट जाए और सारे समुद्र मरे हुए लोगों से सड़ जाएं, और दुख पर दुख धरती की बेकार उपजाऊ शक्ति को खत्म कर दे। तीसरे देवता ने कहा, भाई, मेरे पवित्र भाइयों, उस लड़की ने गाना सुन लिया है और अब वो गाने वाले को ढूंढ रही है। खुशी से हैरान एक हिरणी की तरह वो चट्टानों और झरनों के ऊपर से छलांग लगा रही है
और हर तरफ मुड़कर देख रही है। ओह, इंसानी इरादे में कितनी खुशी है, आधा जन्मा हुआ मकसद। उन होठों पर मुस्कान जो मिलने वाले वादे के स्वाद से कांप रहे हैं। स्वर्ग से कौन सा फूल गिरा है, नर्क से कौन सी आग उठी है, जिसने सन्नाटे के दिल को चौंका दिया है इस बेतहाशा खुशी और डर के साथ। हमने ऊंचाई पर क्या सपना देखा था, हमने हवा को क्या विचार दिया, जिसने ऊँघती हुई घाटी को जगा दिया और रात को चौकन्ना कर दिया। दूसरे देवता ने कहा, पवित्र करघा तुम्हें दिया गया है और कपड़ा बुनने की कला भी। करघा और कला हमेशा के लिए तुम्हारे होंगे और तुम्हारा ही होगा काला धागा और सफेद भी, और तुम्हारा ही बैंगनी और सुनहरा भी। फिर भी तुम खुद को एक कपड़ा देने में कंजूसी कर रहे हो। तुम्हारे हाथों ने इंसान की आत्मा को जिंदा हवा और आग से बुना है, फिर भी अब तुम धागा तोड़ना चाहते हो और अपने हुनरमंद उंगलियों को एक बेकार अमरता के हवाले करना चाहते हो। पहले देवता ने कहा, नहीं, मैं अपने हाथ उस अमरता को दूंगा जिसे अभी ढाला नहीं गया है, और अपने पैर उन मैदानों को जहां कोई नहीं गया। बार बार सुने हुए गानों में क्या खुशी है, जिनकी धुन को याद रखने वाला कान पकड़ लेता है इससे पहले कि सांस उसे हवा में छोड़े। मेरा दिल उसके लिए तड़पता है जिसे मेरा दिल समझ नहीं पाता, और उस अनजाने की तरफ जहां यादें नहीं रहती मैं अपनी आत्मा को भेजूंगा। ओह, मुझे उस शोहरत का लालच मत दो जो मेरे पास है, और मुझे अपने या मेरे सपने से तसल्ली देने की कोशिश मत करो, क्योंकि जो कुछ मैं हूं और जो कुछ धरती पर है और जो कुछ होगा वो मेरी आत्मा को नहीं लुभाता। ओ मेरी आत्मा, तेरा चेहरा खामोश है और तेरी आंखों में रात की परछाई सो रही है, लेकिन तेरी खामोशी भयानक है और तू भयानक है। तीसरे देवता ने कहा, भाइयों, मेरे गंभीर भाइयों, लड़की ने गाने वाले को ढूंढ लिया है। वो उसका खोया हुआ चेहरा देख रही है। एक तेंदुए की तरह वो दबे पांव सरसराने वाली बेलों और पौधों के बीच से निकल रही है, और अब अपनी जोशीली चीख के बीच वो उसे पूरी तरह देख रहा है। ओ मेरे भाइयों, मेरे लापरवाह भाइयों, क्या ये जोश में कोई और देवता है जिसने ये लाल और सफेद जाल बुना है? कौन सा बेलगाम तारा भटक गया है? किसका राज रात को सुबह होने से रोक रहा है, और किसका हाथ हमारी दुनिया पर है? पहले देवता ने कहा, ओ मेरी आत्मा, मेरी आत्मा, तू जलता हुआ गोला जो मुझे घेरे हुए है, मैं तेरा रास्ता कैसे दिखाऊं और किस खाली जगह की तरफ तेरी उत्सुकता को भेजूं? ओ मेरी अकेली आत्मा, अपनी भूख में तू खुद को ही खा रही है, और अपने ही आंसुओं से तू अपनी प्यास बुझाना चाहती है, क्योंकि रात अपनी ओस तेरे प्याले में जमा नहीं करती और दिन तेरे लिए कोई फल नहीं लाता। ओ मेरी आत्मा, मेरी आत्मा, तू इच्छाओं से लदा हुआ जमीन पर फंसा जहाज है। तेरी पाल भरने के लिए हवा कहां से आएगी, और कौन सा ऊंचा ज्वार तेरे पतवार को आजाद करेगा? तेरा लंगर उठ चुका है और तेरे पंख फैलना चाहते हैं, लेकिन तेरे ऊपर आसमान खामोश है और ठहरा हुआ समंदर तेरे न हिल पाने का मजाक उड़ा रहा है। और तेरे और मेरे लिए क्या उम्मीद है? दुनिया का कौन सा बदलना, आसमान में कौन सा नया मकसद जो तुझे अपनाएगा? क्या अनंत कुंवारी की कोख तेरे बचाने वाले का बीज ले रही है? कोई ऐसा जो तेरी सोच से भी ज्यादा ताकतवर हो, जिसका हाथ तुझे तेरी कैद से आजाद करेगा?
दूसरे देवता ने कहा, अपनी जिद्दी चीख को रोको और अपने जलते हुए दिल की सांस को, क्योंकि अनंत के कान बहरे हैं और आसमान लापरवाह है। हम ही उस पार हैं और हम ही सबसे ऊंचे हैं, और हमारे और बेहिसाब अमरता के बीच हमारे बिना आकार के जुनून और उसके मकसद के अलावा कुछ नहीं है। तुम अनजाने को बुलाते हो और वो अनजाना चलती हुई धुंध में लिपटा हुआ तुम्हारी अपनी ही आत्मा में रहता है। हाँ, तुम्हारी अपनी आत्मा में तुम्हारा बचाने वाला सो रहा है, और नींद में वो देखता है जो तुम्हारी जगी हुई आंख नहीं देख पाती। और यही हमारे होने का राज है। क्या तुम फसल को बिना काटे छोड़ दोगे ताकि जल्दी से फिर से सपनों की जुताई कर सको? और तुम अपने बादल उन रास्तों और वीरान खेतों में क्यों फैलाते हो जब तुम्हारा अपना झुंड तुम्हें ढूंढ रहा है और तुम्हारी अपनी परछाई में इकट्ठा होना चाहता है? रुको और दुनिया को नीचे देखो। अपने प्यार के उन बच्चों को देखो जिन्होंने अभी दूध पीना भी नहीं छोड़ा है। धरती तुम्हारा घर है और धरती तुम्हारा सिंहासन है, और इंसान की सबसे दूर की उम्मीद से भी ऊंचा तुम्हारा हाथ उसकी किस्मत थामे हुए है। तुम उसे नहीं छोड़ोगे जो खुशी और दर्द के जरिए तुम तक पहुंचने की कोशिश करता है। तुम उसकी आंखों में जरूरत को देखकर अपना मुंह नहीं फेरोगे। पहले देवता ने कहा, क्या सुबह रात के दिल को अपने दिल से लगाए रखती है, या क्या समुद्र अपने मरे हुए लोगों की शरीर की परवाह करता है? सुबह की तरह मेरी आत्मा मेरे अंदर नंगी और बिना किसी बोझ के उठती है, और कभी न रुकने वाले समुद्र की तरह मेरा दिल इंसान और धरती के नष्ट होते मलबे को बाहर फेंक देता है। मैं उससे नहीं चिपकना चाहता जो मुझसे चिपकता है, लेकिन जो मेरी पहुंच से बाहर उठता है मैं उसकी तरफ उठूंगा। तीसरे देवता ने कहा, भाइयों देखो, मेरे भाइयों, वे मिल रहे हैं। वे तारों से बंधी आत्माएं आसमान में टकरा रही हैं। खामोशी में वे एक दूसरे को देख रहे हैं। अब वो गा नहीं रहा, फिर भी उसका धूप से जला गला गाने से धड़क रहा है, और उस लड़के के अंगों में वो खुशी वाला नाच रुका हुआ है पर सोया नहीं है। भाइयों, मेरे अजीब भाइयों, रात गहरी हो रही है और चांद ज्यादा चमकीला है, और घास के मैदान और समुद्र के बीच एक आवाज मस्ती में तुम्हें और मुझे बुला रही है। भाइयों, मेरे अजीब भाइयों। दूसरे देवता ने कहा, होना, उठना, जलते हुए सूरज के सामने जलना, जीना और जिंदा लोगों की रातों को वैसे ही देखना जैसे ओरियन हमें देखता है। एक ताज पहने और ऊंचे सर के साथ चारों हवाओं का सामना करना, और अपनी शांत सांस से इंसान की बीमारियों को ठीक करना। तंबू बनाने वाला अपने करघे पर अंधेरे में बैठा है और कुम्हार अपना पहिया घुमाता है बिना जाने, लेकिन हम जो कभी नहीं सोते और सब जानते हैं, हम अंदाजा लगाने और किस्मत के भरोसे रहने से आजाद हैं। हम न रुकते हैं और न ही सोच का इंतजार करते हैं। हम सभी बेचैन सवालों से परे हैं। संतुष्ट हो जाओ और सपनों को जाने दो। नदियों की तरह हमें समुद्र में बहने दो, चट्टानों के किनारों से बिना घायल हुए, और जब हम उसके दिल तक पहुंचेंगे और मिल जाएंगे तो हम कल के बारे में और बहस या तर्क नहीं करेंगे। पहले देवता ने कहा, ओह, ये लगातार भविष्य बताने का दर्द, दिन को शाम तक और रात को सुबह तक ले जाने की यह पहरेदारी, ये याद रखने और भूलने का ज्वार, ये हमेशा किस्मत बोना और सिर्फ उम्मीद काटना, ये खुद को धूल से कोहरे तक उठाने का न बदलने वाला सिलसिला, सिर्फ धूल की चाहत रखने के लिए और चाहत के साथ वापस धूल में गिरने के लिए।
और फिर और ज्यादा चाहत के साथ कोहरे को तलाशने के लिए। और ये समय का बेसमय नापना, क्या मेरी आत्मा को एक ऐसा समुद्र होना जरूरी है जिसकी धाराएं हमेशा एक दूसरे को उलझाती रहें, या वो आसमान जहां लड़ती हुई हवाएं तूफान बन जाएं? अगर मैं इंसान होता, एक अंधा टुकड़ा, तो मैं इसका सामना सब्र से कर लेता। या अगर मैं सबसे बड़ा परमात्मा होता जो इंसान और देवताओं के खालीपन को भर देता है, तो मैं पूरा होता। लेकिन तुम और मैं न तो इंसान हैं और न ही हमारे ऊपर वो परमात्मा है। हम बस वो सांझ हैं जो क्षितिज और क्षितिज के बीच हमेशा उगती और ढलती रहती हैं। हम बस वो देवता हैं जो एक दुनिया को पकड़े हुए हैं और उससे पकड़े हुए हैं। वो किस्मत जो बिगुल बजाती हैं जबकि सांस और संगीत कहीं और से आता है। और मैं बगावत करता हूं। मैं खुद को खालीपन तक थका दूंगा। मैं खुद को तुम्हारी नजर से दूर घोल दूंगा और इस खामोश नौजवान हमारे छोटे भाई की याद से भी दूर, जो हमारे पास बैठा नीचे घाटी में देख रहा है और हालांकि उसके होठ हिलते हैं पर वो एक शब्द भी नहीं बोलता। तीसरे भाई ने कहा, मैं बोलता हूं मेरे लापरवाह भाइयों, मैं सचमुच बोलता हूं, लेकिन तुम सिर्फ अपने ही शब्द सुनते हो। मैं तुम्हें तुम्हारी और मेरी शान देखने को कहता हूं, लेकिन तुम मुड़ जाते हो और अपनी आंखें बंद कर लेते हो और अपने सिंहासनों को हिलाते हो। तुम शासक जो ऊपर की दुनिया और नीचे की दुनिया पर राज करना चाहते हो, खुद में खोए हुए देवता जिनका बीता हुआ कल हमेशा तुम्हारे आने वाले कल से जलता है, खुद से थके हुए जो अपनी चिड़चिड़ाहट बोली से निकलना चाहते हो और हमारी दुनिया को गरज से मारना चाहते हो। तुम्हारी लड़ाई बस एक पुराने साज की आवाज है जिसके तारों को उसकी उंगलियों ने आधा भुला दिया है, जिसने ओरियन को वीणा और प्लीडस को झांझ बनाया है। अभी भी जब तुम बड़बड़ा रहे हो और गरज रहे हो, उसकी वीणा बजती है, उसके झांझ टकराते हैं और मैं तुमसे विनती करता हूं कि उसका गाना सुनो। देखो, आदमी और औरत, आग से आग, सफेद मस्ती में, जड़ें जो बैंगनी धरती की छाती से चूसती हैं, आग के फूल आसमान की छाती पर, और हम वो बैंगनी छाती हैं और हम वो टिकाऊ आसमान हैं। हमारी आत्मा, यहां तक कि जीवन की आत्मा, तुम्हारी आत्मा और मेरी, आज रात एक जलते हुए गले में रहती हैं और एक लड़की के शरीर को धड़कती लहरों के कपड़े पहनाती हैं। तुम्हारा राजदंड इस किस्मत को नहीं हिला सकता। तुम्हारी थकान बस एक महत्वाकांक्षा है। ये और सब कुछ मिट जाता है एक आदमी और एक कुमारी के जुनून में। दूसरे देवता ने कहा, हाँ, आदमी और औरत के इस प्यार का क्या? देखो कैसे पूर्वी हवा उसके नाचते पैरों के साथ नाचती है और पश्चिमी हवा उसके गानों के साथ गाते हुए उठती है। देखो, हमारा पवित्र मकसद अब सिंहासन पर है, एक ऐसी आत्मा के झुकने में जो उस शरीर के लिए गाती है जो नाचता है। पहले देवता ने कहा, मैं अपनी आंखें नीचे धरती के घमंड की तरफ नहीं करूंगा और नहीं उसके बच्चों की तरफ, उनकी उस धीमी तड़प में जिसे तुम प्यार कहते हो। और प्यार है क्या सिवाय उस दबी हुई ढोलक के जो मीठी अनिश्चितता के लंबे जुलूस को एक और धीमी तड़प की तरफ ले जाती है। मैं नीचे नहीं देखूंगा, वहां देखने लायक है ही क्या सिवाय एक आदमी और औरत के उस जंगल में जो उन्हें फंसाने के लिए ही उगा था ताकि वो खुद को त्याग कर सकें और हमारे अजन्मे कल के लिए माता पिता बन सकें। तीसरे देवता ने कहा, ओ जानने का दुख, ताक झांक और सवाल करने का बिना तारों वाला पर्दा जो हमने दुनिया पर डाल दिया है।
और इंसानी बर्दाश्त को चुनौती। हम एक मोम के पुतले को पत्थर के नीचे दबा देंगे और कहेंगे ये मिट्टी की चीज है और मिट्टी में ही इसे अपना अंत मिलने दो। हम अपने हाथों में एक सफेद लौ पकड़ेंगे और अपने दिल में कहेंगे ये हमारा ही एक टुकड़ा है जो लौट रहा है, हमारी सांस की एक सांस जो बच निकली थी और अब और खुशबू के लिए हमारे हाथों और होठों को ढूंढ रही है। धरती के देवताओं, मेरे भाइयों, पहाड़ पर ऊंचे बैठे हुए, हम अभी भी धरती से बंधे हैं, इंसान के जरिए इंसान की किस्मत के सुनहरे घंटों की चाहत रखते हुए। क्या हमारी समझदारी उसकी आंखों से खूबसूरती छीन लेगी? क्या हमारे नाप उसके जुनून को शांत कर देंगे या हमारे अपने जुनून में बदल देंगे? तुम्हारी तर्क की सेनाएं क्या करेंगी जहां प्यार अपनी फौज लगाता है? वो जो प्यार से जीत गए हैं और जिनके शरीरों पर प्यार का रथ समुद्र से पहाड़ और फिर पहाड़ से समुद्र तक दौड़ा, वो अभी भी एक शर्मीले आधे गले में खड़े हैं। पंखुड़ी से पंखुड़ी वो पवित्र खुशबू ले रहे हैं, आत्मा से आत्मा वो जीवन की आत्मा को पा रहे हैं और उनकी पलकों पर तुम्हारे और मेरे लिए एक प्रार्थना है। प्यार एक राज है जो एक सजाए हुए कुंज की तरफ झुकी है, एक आसमान जो घास का मैदान बन गया है और सारे तारे जुगनू बन गए हैं। ये सच है, हम उस पार हैं और हम सबसे ऊंचे हैं, लेकिन हमारे प्यार हमारे सवालों से परे हैं और हमारे प्यार हमारे गाने से भी ऊंचा उड़ता है। दूसरे देवता ने कहा, क्या तुम कोई दूर का ग्रह ढूंढ रहे हो और इस तारे पर विचार नहीं करोगे जहां तुम्हारी नसें गड़ी हुई हैं? अंतरिक्ष में कोई केंद्र नहीं है सिवाय वहां जहां खुद से जुड़ा हो और खूबसूरती हमारे होठों को शर्मिंदा करने के लिए हमारे हाथ भरते। सबसे दूर वाला ही सबसे पास है और जहां खूबसूरती है वहां सब कुछ है। ओ ऊंचे सपने देखने वाले भाई, समय की धुंधली सीमा से हमारे पास वापस आ जाओ। अपने पैरों को कहीं नहीं और कभी नहीं से खोलो और हमारे साथ इस सुरक्षा में रहो जिसे तुम्हारे हाथ ने हमारे साथ मिलकर पत्थर दर पत्थर बनाया है। अपनी उदासी का लबादा उतार फेंको और हमारे साथी बनो, हम जो इस हरी और गर्म जवान धरती के मालिक हैं। पहले देवता ने कहा, अमरवेदी, क्या तुझे सचमुच आज रात कुर्बानी के लिए एक देवता चाहिए? तो ले, मैं आता हूं और आते हुए मैं अपने जुनून और अपने दर्द की भेंट चढ़ाता हूं। देखो, वहां वो नाचने वाली है जो हमारी पुरानी उत्सुकता से तराशी गई है और वो गाने वाला मेरे ही गाने हवा को सुना रहा है और उस नाचने में और उस गाने में मेरे अंदर एक देवता मारा गया है। मेरी इंसानी पसलियों के अंदर मेरा देवता दिल बीच हवा में मेरे देवता दिल को चिल्ला रहा है। वो इंसानी गड्ढा जिसने मुझे थका दिया था अब दिव्यता को पुकार रहा है। वो खूबसूरती जिसे हमने शुरुआत से ढूंढा है वो दिव्यता को बुला रही है। मैं सुनता हूं और मैंने उस पुकार को नाप लिया है और अब मैं झुकता हूं। खूबसूरती वो रास्ता है जो खुद को मिटाकर खुद तक ले जाती है। अपने तार बजाओ, मैं उस रास्ते पर चलूंगा, वो हमेशा एक दूसरी सुबह तक जाता है। तीसरे देवता ने कहा, प्यार जीतता है। झील के किनारे प्यार का सफेद और हरा रंग और मीनार या छज्जे में प्यार की घमंडी शान, बागीचे में प्यार या अनछुए रेगिस्तान में प्यार हमारा भगवान और मालिक है। यह शरीर का कोई बेकार सड़ना नहीं है, न ही इच्छा का टूट कर गिरना जब इच्छा और खुद कुश्ती लड़ रहे हों। नहीं, ये वो शरीर है जो आत्मा के खिलाफ हथियार उठाता है। प्यार बगावत नहीं करता,
यह सिर्फ पुरानी किस्मतों के रौंदे हुए रास्ते को छोड़कर पवित्र कुंज की तरफ जाता है, ताकि अपना राज अनंत काल को गा और नाच सके। प्यार वो जवानी है जिसकी जंजीरें टूट गई हैं, वो मर्दानगी जो मिट्टी से आजाद हो गई है, और वो नारित्व जो उस लौ से गरमाया है और स्वर्ग की उस रोशनी से चमक रहा है जो हमारे स्वर्ग से भी गहरी है। प्यार आत्मा में एक दूर की हंसी है। ये एक जंगली हमला है जो तुम्हें तुम्हारी जागृति तक छुप करा देता है। ये धरती के लिए एक नई सुबह है, एक ऐसा दिन जो अभी तक तुम्हारी या मेरी नजरों में हासिल नहीं हुआ है, लेकिन अपने खुद के बड़े दिल में पहले ही हासिल हो चुका है। भाइयों, मेरे भाइयों, दुल्हन सुबह के दिल से आती है और दूल्हा सूर्यास्त से। घाटी में एक शादी है, एक दिन जो रिकॉर्ड करने के लिए बहुत बड़ा है। भाइयों, दूसरे देवता ने कहा, ऐसा ही रहा है जब से पहली सुबह ने मैदानों को पहाड़ और घाटी के सुपुर्द किया, और ऐसा ही रहेगा आखिरी शाम तक। हमारी जड़ों ने घाटी में नाचती हुई टहनियां पैदा की हैं, और हम उस गाने की खुशबू का खिलौना हैं जो ऊंचाइयों तक उठती है। अमर और नश्वर जुड़वा नदियां समुंदर को पुकार रही हैं। पुकार और पुकार के बीच कोई खालीपन नहीं है, बस कान में है। समय हमारे सुनने को और पक्का करता है और इसे और ज्यादा चाहत देता है। सिर्फ नश्वर में शक ही आवाज को चुप कराता है। हमने शक से ऊंची उड़ान भरी है। इंसान हमारे छोटे दिल का बच्चा है। इंसान धीरे धीरे उठता हुआ भगवान है, और उसकी खुशी और उसके दर्द के बीच हमारी नींद है और उसका सपना है। पहले देवता ने कहा, गाने वाले को चिल्लाने दो और नाचने वाली को अपने पैर घुमाने दो, और मुझे कुछ देर संतुष्ट रहने दो। मेरी आत्मा को आज रात शांत रहने दो। शायद मैं ऊँघ जाऊं और ऊँघते हुए एक ज्यादा चमकीली दुनिया देखूं, और ऐसे जीव जो मेरे दिमाग के लिए तारों की तरह ज्यादा लचीले हों। तीसरे देवता ने कहा, अब मैं उठूंगा और खुद से समय और जगह को उतार दूंगा, और मैं उस अनछुए खेत में नाचूंगा, और नाचने वाली के पैर मेरे पैरों के साथ चलेंगे, और मैं उस ऊंची हवा में गाऊंगा, और एक इंसानी आवाज मेरी आवाज के अंदर धड़केगी। हम उस सांझ में चले जाएंगे, शायद किसी दूसरी दुनिया की सुबह में जागने के लिए, लेकिन प्यार रहेगा और उसकी उंगलियों के निशान नहीं मिटेंगे। पवित्र भट्ठी जल रही है, चिंगारियां उठ रही हैं, और हर चिंगारी एक सूरज है। हमारे लिए यही बेहतर है और समझदारी भी कि हम एक छायादार कोना ढूंढें और अपने धरती की दिव्यता में सो जाएं, और प्यार को, जो इंसानी और नाजुक है, आने वाले दिन पर हुकूमत करने दें।